ये 2 माउंट्स हैं, ये तीसरा माउंट और एक ये चौथा माउंट। ये देख सकते हैं आप, ये मर्सिडीज A180 है हैचबैक, जो कि 2014 मॉडल है। इसकी इंजन माउंट टूटने की वजह से इसमें दोबारा इंजन माउंट डल रहे हैं, थैंक्स टू मध्य प्रदेश की सड़कों को, और थैंक्स अमेरिका वाली सड़कों के लिए मामा जी, AK शिवराज सिंह चौहान जी।